हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आपका भाई तुषार, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो भाई जैसा आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज हम अपनी बाइक में लगवाने जा रहे हैं गैस्केट की रिंग, जो अपनी बैंड पाइप में डलेगी। तो भाई उससे पहले सबसे पहले आप चेक कर लो मेरी बाइक में बैंड कौन सा डला हुआ है। हमारी बाइक में डला हुआ भाई सी वाला बैंड, जो फ्री फ्लो है एकदम, विद साइलेंसर शॉर्ट बॉटल के साथ। इंजन भी देख लो भाई कितना गंदा हो रहा है अपना, इसका बफिंग करवानी है इंजन पे भी। तो भाई उस पर फिर से बफिंग करवाऊंगा, आपकी तरीके से पूरी बफिंग करवाऊंगा उस पर। तो भाई ये देख लो, जो अपना किट लगवाने का जो मेन रीज़न है भाई वो है अपनी यहाँ से हवा लीक हो रही है। जो यहाँ से ना जो मेन जॉइंट होता है इसमें यहाँ से हवा लीक हो रही है। आवाज़ तो बढ़िया कर रही है पर जो हवा प्रेशर जो प्रॉपर आना चाहिए ना, हल्की रेस देने के बाद इसकी आवाज़ टेढ़ी मेढ़ी हो रही है। तो हवा लीक हो रही है यहाँ से, उसमें मज़ा नहीं आ रहा। तो भाई उस चक्कर में क्या है, आज इसका सॉल्यूशन है, यहाँ पर रिंग लग जाएगी, उससे हवा पूरी सही हो जाएगी अपना, कुछ अब दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। तो उसमें कोई दिक्कत भी नहीं, सस्ता हल्का मंदा जुगाड़ है, ज़्यादा महंगा नहीं है वो। तो उसे लगवा लेते हैं पहले और फिर दिखाता हूँ कैसी आ रही है। और रास्ते में पहले सुना देता हूँ भाई इसकी आवाज़ चलती बाइक में कैसी आ रही है, और बाद में कैसी आ रही है, पहले कैसी आ रही है। तो भाई रास्ते में चलता हूँ, सुना देता हूँ, बैठो पहले पीछे। तो गाइस चेक कर लो इसकी आवाज़ आ कैसे रही है। फिलहाल अभी नॉर्मल। अबे यार तो जाम लग रहा है। हल्का कैमरा ऊपर करिए। एक तो लगा बढ़िया बन गई है। वैसे आ तो आवाज़ सही रही है इसकी, पर आवाज़ हल्की सी हवा ले रही है इसकी। अगर इस टाइम पे अगर पुलिस वाले हमें रोक ले, चलान तो इस पर पक्का है, क्योंकि सी वाले बैंड पर जाली होती नहीं है और फ्री फ्लो है, चलान तो इस पर होगा ही होगा। यार क्या अरे वीडियो खराब हो जाएगी। यार ये बस रॉन्ग साइड आ गई। तो भाई आ गई है बाइक की दुकान जहाँ पे हमें आना था, रॉयल एनफील्ड पे। तो आप चेक कर सकते हो। ये लो भाई पूरी। तो भाई ये अपनी रिंग खुली हुई है भाई के पास एक पीस, ये लगेगी वहाँ पे। भाई ये है जो अपनी गैस किट जो डलनी है इसमें अंदर, ये है जो बैंड में डलेगी। और ये अपना खुल चुका है भाई, खुलने लगा साइलेंसर। तो भाई बहुत ज़्यादा टाइट कर रखा है, इस चक्कर में खुल नहीं रहा जल्दी से। कुछ मैंने खोला भी काफ़ी टाइम से नहीं है, जाम भी हो रहा होगा ये। और कुछ बाइक चल के आई है, बाइक गर्म भी हो रहा है, तो उसे थोड़ा ध्यान से खोल रहे हैं। भाई लोग दोनों पेज खुल गए इसके, ये अब निकल जाएगा बैठ में। दे लो भाई, खुल गया इसका बैंड पाइप, देखो तो यहाँ पे लगेगी बैंड।
एडी लगती है बैठी है, अंदर तो नहीं चली जाएगी इसमें? जहाँ ना वहीं पर। तो देख लो भाई, ऐसे लगती है अपनी गैस किट। नॉर्मल सी है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, नॉर्मल सी किट है वो अपनी। तो भाई लग चुकी है अपनी इसके अंदर गैस किट। आप देखते हैं आवाज़ में क्या फ़र्क आया, चलते हैं और उसके बाद देखते हैं। भाई आवाज़ में तो फ़र्क आ गया, इसकी आवाज़ और ज़्यादा लाउड हो गई है। पहले आवाज़ जब मैं रेस रिलीज कर रहा था ना, तो पहले आवाज़ भग भग कर रही थी इसकी, अब नहीं कर रही वो, ऐसी दिक्कत खत्म हो गई पहले से अब। और ना अब गैस लीक हो, ना इसकी अब हवा लीक हो रही। आप खुद साउंड चेक करो, हेलीकॉप्टर वाली आवाज़ कर रही है भाई, बिल्कुल एकदम। भाई आवाज सच में बहुत बढ़िया हो गई बुलेट की, सच में बहुत बढ़िया हो गई। हाँ जी गाइस, अपना सारा लग चुका है, जो भी गैस किट लगनी थी मैंने डलवा दी इसके अंदर। रास्ते में आपको आवाज़ सुना दी मैंने, पहले सुना दी, लगने के बाद सुना दी। एक बार मैं खड़ी करके स्टार्ट करके सुना देता हूँ आपको आवाज़ कैसी आ रही है, ठीक है। आवाज़ बहुत बढ़िया हो गई है इसकी अब। तो आपको भाई लगवाना चाहो, सस्ता मंदा जुगाड़ है, 20-25 रुपये की डली है मेरी ये। तो आपने लगवाना चाहो आप लगवा सकते हो। और भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। आज के लिए इतना ही, ओके बाय।